मम्मी मम्मी मुझे उनने मारा। क्या? किसकी इतनी हिम्मत हो गई? अभी तेरे पापा उनको सबक सिखाएंगे। ये जोरू का गुलाम ये सबक सिखाएगा। तेरे पापा सिर्फ मेरे सामने चूहे हैं, बाकी दुनिया के सामने शेर है शेर। मैं तो नहीं मानती। चलो दिखा दो तो। बल्ब जलने लगे, तू चुप रहे तो तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्ची को हाथ लगाने की? हमारा नाम है चड्डा, चलाऊं क्या कट्टा? जाओ पापा मारो। ये मारेगा हमको, जोरू का गुलाम। जैसा बैठा